इस लीची बिल्ली के माँ बाप मर चुके थे, लेकिन धनंजय को इस पर दया आ जाती है और वो इसे अपने घर ले जाता है। वहाँ पर दादी इसे बहुत प्यार करने लगती है, उसे अपने पास रखती है और उसे अपने पास ही सुलाती है। दादी अपने खेतों में भी लीची बिल्ली को ले जाती थी, लेकिन एक दिन अचानक बहुत तेज बारिश हो जाती है और दादी की सारी फसल बर्बाद हो जाती है। उस वक्त ये लीची बिल्ली पानी में डूबकर मर जाती है। दादी को इस बात का बेहद गहरा सदमा लगता है और वो भी उसकी याद में मर जाती है। दोस्तों, इस प्यारी लीची बिल्ली के लिए एक लाइक, सब्सक्राइब अभी कर दीजिए।